इस तरफ करना। लंबा सांस। लंबा सांस। उधर घूमो, नीचे वाले पैर को स्ट्रेट कर। लंबा सांस। ब्रीथ इन। उल्टा लीजिए। गर्दन ऊपर उठाओ, नीचे लाओ, सीधा लेटो। रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूज छोड़ो, लूज छोड़ो। लेकिन पीछे आ जाओ थोड़ा सा, पीछे से छोड़ो। हाँ, ऐसे ही रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूज छोड़ो, लूज। एल्बो बेंड करो, एल्बो बेंड करो। हाँ, ब्रीथ इन। बैठ जाओ, क्रॉस कर दो फिंगर्स को, एल्बो क्लोज करो, लीन कर दो मेरे ऊपर, छोड़ दो। तो मेरे साथ में रक्षित हैं और ये एक बार खुद बताएंगे कि इनको क्या इशू था, बताइए। मेरे को 2 साल से बैक की दिक्कत थी। जिम में जाते टाइम मेरे को हो गया था पोस्चर की वजह से। काफ़ी जगह मैंने दिखाया, इतना कभी आराम नहीं हुआ। जिस टाइम कराता था सेशन के उस टाइम रहता था, उसके बाद नहीं रहता था। लेकिन अभी मैं सर के पास आ रहा हूँ, गाज़ियाबाद से आता हूँ मैं गुड़गांव। अब मेरे 4 से 5 सेशन हो चुके हैं, लेकिन मेरे को 70% रिलीफ है इस टाइम पे। मेरे को ऐसा नॉर्मल एक्टिविटी करने में दिक्कत नहीं हो रही है। लॉन्ग सेटिंग पहले नहीं कर पाता था मैं, अब कर पा रहा हूँ। काफ़ी आराम है।